बड़े स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। ओके, चलिए आज हम सीखते हैं अपनी हिंदी की कविता। आपने कविता नर्सरी में भी की थी, प्री नर्सरी में भी की थी, और अब हम क्या सीखेंगे अपनी केजी क्लास की कविता, जो है हमारी बिल्ली मौसी। ओके बेटा, चलिए आपको घर पर इसी तरह से गाकर एक्शन के साथ अपनी कविता को याद करना है। ओके, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी कविता। टीचर बन गई बिल्ली मौसी, खींचे कान हुआ जरा, कॉपी लेकर मोर आया, बगुला भी नया बस्ता लाया। बिल्ली मौसी लगी पढ़ाने, ढंग से पढ़ना कोई न जाने। बिल्ली मौसी है परेशान, कैसे खींचूं इनके कान। ओके बेटा, इसी तरह से आपको अपने घर पर